हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, हम आज बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी। ये है नीर डोसा रेसिपी। तो जिसके लिए देखिए, मैंने चावल को ना 4 से 5 घंटे में भिंगा के रख लिया था। अच्छे से भिंग गया चावल हमारा। और इसके लिए मैंने ना, ये देखिए, आप देख सकते हैं चावल को, देखिए बहुत ही अच्छी तरह से भिंग चुका है। ये देखिए, और ये देखिए, और इसके लिए मैं नारियल को भी छोटे छोटे पीस में काट लिया। कच्चा नारियल है दोस्तों। तो इन दोनों को हम पीस लेंगे मिक्सी जार में डाल के, अच्छे से बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। और उसके बाद फिर हम डोसा बनाएंगे। दोस्तों देखिए, इस समय मैं मिक्सी जार में डाल दे रहा हूँ चावल को और नारियल को, और बिल्कुल फाइन पेस्ट जो है रेडी करके रखेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त। क्योंकि जो नारियल का जो ये है ना, एक स्वाद जो बन के आता है, बहुत ही ज़बरदस्त। तो चलिए हम इसे पेस्ट रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर पेस्ट रेडी है और इसको अच्छे से फेंट लेंगे एक बर्तन में डाल के। ये देखिए, मैंने अच्छे से फेंट ले रहा हूँ इसे। और आप स्वाद के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाल भी सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि नमक ही डालना है। तो ये देखिए, मैं अच्छे से इसे फेंट ले रहा हूँ। ये देखिए, ये मेरी वाइफ़ है दोस्तों। वाइफ़ और मैं दोनों मिलके ही रेसिपी बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम डोसा रेसिपी को आगे बढ़ाते हैं और बनाना शुरू करते हैं। ना देखिए, तवा बिल्कुल गर्म है। इसमें मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया था तवे के ऊपर, जिससे कि इसको अच्छा जो है डोसा। और इस समय हम डोसा को डाल देते हैं। देखिए, बिल्कुल ऐसे सिंपल, ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। ये देखिए, यहाँ पर नहीं हुआ है ना, तो वहाँ पर भी आप डाल सकते हैं। ये देखिए, और कुछ देर ऐसे ही पकने के लिए छोड़ेंगे। मीडियम फ्लेम में रखेंगे दोस्तों, हाई फ्लेम में मत रखिएगा इसे। बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों, क्योंकि इसमें नारियल मिला हुआ है ना, नारियल का पेस्ट, और हमने चावल को दोनों को पेस्ट किया हुआ है ना, पेस्ट तैयार किया हुआ। बहुत ही अच्छी एक जो बाइट आती है ना, बहुत ही ज़बरदस्त आती है, टेस्टी बिल्कुल। तो इस समय कुछ देर हम पकने के लिए छोड़ेंगे। ऑटोमेटिक तवे से ऐसे ना बिल्कुल छोड़ देगा दोस्तों, ये डोसा ना अलग हो जाएगा। तो इस समय हमने पकने के लिए कुछ देर वेट कर लेते हैं इसको। और इसको ना हम पलटा लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ज़बरदस्त बनता है दोस्तों। ये देखिए, और हल्का सा इसको सिकाई कर लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये पक चुका है। और ये देखिए, ये सीख चुका है। अब इसको निकाल देते हैं, और इसी तरह से ना बाकी डोसा को भी हम निकाल लेंगे। और इधर देखिए, फाइनली ना हम पूरे डोसा को हमने निकाल दिया। देखिए, बिल्कुल पतले डोसे बनते हैं, बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी। तो और ये जो है ना, नारियल और करी पत्ती की चटनी है। जो करी पत्ती होती है ना दोस्तों, उसकी चटनी है, और बहुत ही टेस्टी। आप चाहें तो सॉस के साथ और किसी के साथ भी आपको जो जो टेस्टी लगती है वो चटनी के साथ इसको सर्व करिएगा और इन्जॉय करिएगा दोस्तों अपनी फैमिली के साथ। और बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। और फाइनली ये वीडियो बन के रेडी हो चुका है। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा ना, तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि ये रेसिपी आपको कैसे लगी। और चैनल से जुड़े रहने के लिए दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरे हर एक वीडियो आप तक पहुँचते रहें। ओके दोस्तों, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, थैंक यू।